أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ويعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر يتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم لقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کی جائے بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے، اسے اللہ نے ساری تعریفیں ہیں، غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کے آپ کے میرے آقا دیجان کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑا کروڑ انگلت بے شمار درود و سلام صلی اللہ علی محمد وسلم. محترم بزرگوں، عزیز دوستوں، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی انہی دو آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے لگاتار. اس سے پہلے کے دو درست سے میں جن کی تلاوت کرتا آ رہا ہوں، یہ دونوں آیتیں سورہ بقرہ سورہ نمبر دو رکوع نمبر بارہ کی بالکل آخری دو آیتیں ہیں، آیت نمبر 102 اور 103. کیونکہ یہ آیتیں سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے اور جادو کے تعلق سے ہیں، اور آیتوں میں مضمون بھی بڑا وسیع ہے. کوشش کر رہا ہوں کہ اس کو جلد سے جلد اس مضمون کو ادا کر سکوں، اس مضمون کا حق کوشش کروں اسے ادا کروں. آج کا یہ تیسرا درس ہے جس پر آیت نمبر 102 پر ہی ہمارا درس ہو رہا ہے. پچھلے دو دروس سے جو ہم نے آیت نمبر 102 کے تعلق سے سنا وہ یوں ہے کہ اللہ نے کہا کہ یہ بنی اسرائیل، یہ یہودی نہ صرف انبیاء کی تکذیب کرنے والے ہیں، انبیاء کو جھٹلانے والے ہیں، اور نہ صرف ان کی انبیاء کو قتل کرتے ہیں بلکہ بعض انبیاء کے تعلق سے جو ان کا یہ عقیدہ ہے، ان کا یہ ماننا ہے کہ وہ نبی ہی نہیں ہے بلکہ انبیاء کو یہ کافر بھی سمجھتے ہیں. تو اللہ نے ان کے اس عقیدے کی تردید کے لیے آیت نمبر 102 نازل کی اور کہا کہ یہ سلیمان علیہ السلام کے تعلق سے کہتے ہیں کہ وہ نبی نہیں کافر ہے، اور کہتے ہیں کہ سلیمان علیہ السلام نے جادو کے بل بوتے پر اپنی حکومت کی، جادو انہیں آتا تھا، وہ بہت بڑے جادوگر تھے، اس لیے ہواؤں پر ان کا اقتدار تھا، جنوں پر ان کا اقتدار تھا، پرندوں چرندوں اور جانوروں پر ان کا اقتدار تھا، وہ بہت بڑے جادوگر تھے، وہ نبی تھے ہی نہیں. اللہ نے کہا ان کا یہ دعویٰ بڑا ہی گھنونا، بڑا ہی بھونڈا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کو یہ جادوگر سمجھتے ہیں، جبکہ ان کی خود کی حقیقت یہ ہے کہ یہ خود جادو کے پیچھے پڑے ہوئے ہوتے ہیں،
इन्होंने खुद जादू ऐसे शैतानों से सीखा है जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में मौजूद थे। वत्तबउ मा तत्वी शयातीन अला मुल्क सुलेमान, इन्होंने उस चीज की इत्तेबा की है जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में शयातीन पढ़ा करते थे, जादू के तंत्र और मंत्र। जादू के तंत्र मंत्र के पीछे ये यहूदी लोग, ये ईसाई लोग, ये बनू इसराइल पढ़ गए और उन अल्फाज को सीखकर जादू इन्होंने सीखा और जादू अभी भी कर रहे हैं। यही वजह है कि इन्हीं यहूदियों ने सदाका हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू किया, जबकि इनकी शरीयत में जादू सीखना कुफ्र था। जादू सीखना कुफ्र था, जादू के पीछे पढ़ना कुफ्र था, और जो जादूगर इख्तियार करता वो काफिर होता। शरीयत किस अहकाम के मुताबिक, तो शरीयत किस हुक्म के मुताबिक, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को तो काफिर करार दिया, वह खुद के अमल के एतबार से खुद को काफिर नहीं बल्कि मुवहिद और जन्नती करार देते थे और कहते थे कि नहनु अहब्बुल्लाह, हम तो अल्लाह के बड़े चहीते हैं, अल्लाह के मुताबिक अल्लाह तो हमसे इतनी मोहब्बत करता है कि अल्लाह ताला हमें जन्नत में डाल देगा, हमें जहन्नम में अगर डालेगा भी तो चंद ही दिनों के लिए। इस सारे दावे इनके सारी बात अहमालियों के बावजूद थी, यानी इनके सारी बात अहमालिया शिर्क और कुफ्र और जादूगरी वाली थी। बस सुलेमान अलैहिस्सलाम का जब मामला आया तो कहा कि वो तो काफिर है, क्योंकि उन्होंने जादू के बलबूते पर अपनी हुकूमत की। अल्लाह ने कहा जब सुलेमान अलैहिस्सलाम पर जब तुम्हारा यह हुक्म है कि जादूगरी की वजह से वो काफिर है, तो तुमने भी तो जादूगरी सीखी, तुम भी तो जादू के पीछे पड़ गए, और तुम क्यों ना अब काफिर बनो। अल्लाह कहता है वत्तबउ मा तत्वी शयातीन अला मुल्क सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम को काफिर कहने की वजह ये वही है कि इन्होंने सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में जो शयातीन तंत्र मंत्र और जादू के मंत्र पढ़ा करते थे उनके पीछे पड़ गए, वही सीखा और कहा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जादूगर है, काफिर है। अल्लाह कहता है फमा कफर सुलेमान वलाकिन शयातीन कफरु, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया बल्कि उन शयातीन ने कुफ्र किया है, और वो शयातीन लोगों को जादू भी सिखाया करते। जैसा कि मैंने इससे पहले कहा तो सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में जादू का जोर बहुत ज्यादा था, और ये जादू सिर्फ सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में नहीं, उससे पहले कईयों अंबिया पहले भी ये जादू का वजूद पाया जाता है। कुरान मजीद इस बात पर शाहिद है, यहाँ तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम और सालेह अलैहिस्सलाम के जमाने में भी ये जादू पाया जाता था। जादू कोई नई और अनोखी बात नहीं है, इस दुनिया में बहुत पहले से इसका वजूद मौजूद है। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में जादू का जोर जब बहुत ज्यादा हुआ तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जितनी भी जादुई किताबें थी सबको एक जगह जमा करके दफना दिया। जब उन किताबों को दफना दिया, सुलेमान अलैहिस्सलाम जब तक जिंदा थे जादू के इस अमल पर काफी हद तक कंट्रोल था, रुका हुआ था, मगर सुलेमान अलैहिस्सलाम की जब उम्र 70 से मौत हो गई तो कुछ शयातीन जो इंसान नुमा शयातीन थे या खुद जिन्न थे जो शयातीन थे, इन्होंने उन्हीं किताबों को निकाला और लोगों को दिखलाया और ये बावर कराया कि देखो ये वही किताब है जिनको पढ़कर, जिनके इस्तेमाल से सुलेमान अपनी हुकूमत किया करते थे हवाओं पर और जिन्नों पर और दूसरी चीजों पर, ताकि जादू के बलबूते पर सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी हुकूमत करते थे। लोगों ने भी यकीन कर लिया और कह दिया कि सुलेमान अलैहिस्सलाम इन्हीं जादू की वजह से अपनी हुकूमत करते थे। इस तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम को उन्होंने काफिर करार दिया और उनके अमल को कुफ्र करार दिया। अल्लाह कहता है वमा कफर सुलेमान, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, वो काफिर नहीं थे, बल्कि शयातीन ने कुफ्र किया है कि उनके नाम से झूठ बात करी, उन दूसरी किताबों को उनके नाम पर चस्पा कर दिया और कहा कि ये तो उनकी लिखी हुई किताब है, ये उनकी पढ़ी हुई किताब है, वो ये उनके इक्तदार की वजह वाली किताबें हैं। ये कुफ्र तो शयातीन ने किया है, यही वजह है युअल्लिमून अन्नास सिर्र, कि शयातीन भी जादू सिखाया करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में कभी किसी को जादू नहीं सिखाया, क्योंकि वो जादू का थे ही नहीं, वो तो नबी थे, अल्लाह के दिए हुए नबुव्वत के जरिए से अल्लाह ने जो मौजूदे उन्हें दिए थे उन मौजूदों के बलबूते पर सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत हवा पर भी थी, सुलेमान अलैहिस्सलाम का अच्छा इख्तियार जिन्नों पर भी था, चरिंद परिंद पर भी था, उनकी भी बोली सुलेमान अलैहिस्सलाम जानते थे कि अल्लाह की तरफ से मौजूदा था, न कि जादूगरी।
अगर जादूगरी होती तो सुलेमान अलैहिस्सलाम दूसरों को सिखाते भी थे, उन्होंने नहीं सिखाया, बल्कि शयातीन ने ये जादू सिखाया है, क्योंकि ये शयातीन ये काम किया करते। अब यहूदी भी उसी पीछे पीछे पड़ गए। अल्लाह कहता है वमा उन्ज़िल अलल मलकैनि बाबिल हारूत व मारूत, और फिर किस चीज के पीछे पड़ गए? एक तो शयातीन के पीछे सुलेमान अलैहि सलाम के जमाने मौजूद थे, और सुलेमान अलैहि सलाम के जमाने में दो फरिश्ते भी थे जिनको अल्लाह ने जमीन पर उतारा और उन्हें जादू देकर भेजा, और वो फरिश्ते जादू लोगों को सिखाते थे। वो जो जादू सिखाते थे उस जादू को ये बड़े आव और ताव के साथ और खुश आवदीद के साथ इस जादू को सीखते थे, और उस जादू का मकसद इनका नुकसान हुआ करता था। अब ये जो आयत का दूसरा टुकड़ा है, इसको मैंने पिछले हफ्ते काफी सैर हासिल मैंने बहस की है और समझाया है कि ये फरिश्ते कौन है, क्यों नाजिल हुए, क्यों अल्लाह इन्हें जादू सिखाया, और किस तरह लोग इस आयत का तर्जुमा गलत करते हैं, किस तरह इसको इसका माना और मफहूम किस तरह लोग गलत समझते और समझाते हैं, पिछले हफ्ते मैंने बताया। आइए एक निचोड़ आपके आगे रखो, तो वमा उन्ज़िल अलल मलकैन इसका तर्जुमा होता है, और जो कुछ नाजिल किया गया, अलल मलकैन, मलक की जमा है मलकैन यानी दो फरिश्ते, और जो कुछ नाजिल हुआ है दो फरिश्तों पर, बाबिल, बाबिल शहर के दो फरिश्ते, हारूत और मारूत, उनका नाम है हारूत और मारूत, ये दोनों फरिश्तों का नाम है। अब जो लोग जिनको नहीं मानते हैं या जादू पर इनका यकीन नहीं है, जादू को नहीं मानते, जादू कोई हकीकत नहीं कहते हैं, वो लोग इसका तर्जुमा इस तरह करते हैं। बहुत सारे लोगों ने इसका तर्जुमा किया, तफसीरें भी लिखी है, खुद भी गुमराह होकर दूसरों को भी गुमराह किया, कहते हैं वो माँ, यहाँ पे माँ माना सी ही है यानी नहीं के माने में है, वो कहते हैं यानी कुछ भी नाजिल नहीं हुआ दोनों फरिश्तों पर, ना जादू नाजिल हुआ ना कोई चीज और नाजिल हुई, इस तरह कहते हैं कि जादू तो नाजिल हुआ ही नहीं। और इस पर ऐतराज जो सवाल होते हैं वो इस तरह होते हैं कि फरिश्तों को जादू अल्लाह क्यों सिखाएगा, वो तो मासूम अंदर खता होते, वो तो गलती से पाक होते हैं, वो कभी अल्लाह की नाफरमान नहीं करते, वो कभी गुनाह नहीं करते, तो फरिश्ते ऐसे हैं तो वो जादू क्यों सीखेंगे और क्यों सिखाएंगे, ये कहकर इस आयत का तर्जुमा गलत करते हैं। तो हकीकत में सुलेमान सलाम के जमाने में दो फरिश्ते आए, उन्होंने जादू लेकर आए, जादू सिखाया भी लोगों को, ये हकीकत है, मगर इसकी हकीकत के बरखिलाफ कुरान की आयत का माना मफहूम ही बदल डालते हैं और कहते हैं कि नहीं कुछ भी नाजिल हुआ उन दोनों फरिश्तों पर, और कहते हैं कि अल्लाह ताला फरिश्तों को क्यों जादू सिखाएगा, वो या कि अल्लाह ही जादू सिखा रहा है। तो ऐसे बहुत सारे सवाल उठाकर इस आयत का तर्जुमा गलत करते हैं, जिस तरह ये लोग जो जादू का इनकार करते हैं इस आयत का तर्जुमा गलत करते हैं। एक और गुरु भी है, उसने भी इस आयत का माना मफहूम और तर्जुमा उसने गलत किया, तफसीर गलत बयान की, वो भी फरिश्तों के इसी सिफत को मानते हुए इस पर इस आयत पर एतराज किया। फरिश्तों कौन सी सिफत? कि वो गुनाह नहीं करते, वो मासूम होते हैं, वो नाफरमान नहीं करते, तो उन्होंने इस आयत का तर्जुमा वमा का माना तो यहाँ पर जो कुछ लिया, मगर मलकैन को मलिकैन कर दिया, यानी वमा उन्ज़िल अलल मलकैन को उन्होंने कर दिया वमा उन्ज़िल अलल मलिकैन, यानी जो कुछ नाजिल हुआ था दो बादशाहों पर। अब कुरान की आयत में दो फरिश्ते कहकर उनका नाम भी है, तो लोगों ने पूछा कि भाई दो बादशाहों पर जो कुछ क्या है जादू नाजिल हुआ था, अगर उसके पीछे ये बनो इसराइल पड़ी थी तो वो दो बादशाह कौन है? तो फौरन आयत में रद्द बदल करके दो माने भी जोड़ दिए, वमा उन्ज़िल अलल मलकैन दाऊद व सुलेमान, दाऊद और सुलेमान पर जो कुछ जादू नाजिल हुआ था उसको उसके पीछे ये यहूदी पड़ गए, यानी दो बादशाह कहकर दाऊद और सुलेमान सलाम को जोड़ लीजिए, मुसलमान है जो दाऊद और सुलेमान सलाम का नाम लेकर उन्हें ये कहते हैं कि उन पर जादू नाजिल हुआ था। तो इस तरह इसका भी उन्होंने तर्जुमा गलत किया, जबकि हकीकत इसका क्या है, वमा उन्ज़िल अलल मलकैन और जो कुछ नाजिल हुआ था दो फरिश्तों पर बाबिल शहर में जिनका नाम है हारूत और मारूत। मैंने जिस तरह कहा कि आयत का ये जो टुकड़ा है अगर आप इसकी तफसीर पढ़ने जाएंगे, वल्ला मेरी तो ये राय है कि आप मत पढ़िए, एक नहीं दो नहीं कम से कम 15 से 20 पेजेस, 20 पन्ने सिर्फ इस आयत के टुकड़े पर होंगी,
जिसमें कम से कम 15 से 20 रिवायत होंगी। जब उनको इंसान पढ़ता है तो सिवाय खिचड़ी के और कोई समझ नहीं आता, सब कुछ खिचड़ी बन जाता है, कोई माना मफूम समझ में नहीं आता। और इस आयत के तालुक से, आयत में 102 के तालुक से बिलखसूस तफसीरों में इसराइली रिवायतों की भरमार है। इसराइली रिवायतें इतनी ज्यादा है वो पूरी पूरी झूठी और मौजूद रिवायतें हैं, सब की सब तफसीरों में लाया जाता है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ऐसे मुफस्सिरीन के कब्रों को नूर से भर दे जो ऐसी रिवायतों को नसीहत के तौर पर तो लाते हैं और नीचे हुक्म लिख देते हैं कि ये रिवायत इसराइली रिवायत है, इससे हमारे इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं, ये रिवायत ज़ईफ रिवायत है, ये रिवायत मौजूद रिवायत है, और मौजूद और ज़ईफ रिवायत से किसी किस्म का इस्तदलाल नहीं होता, इस तरह का हुक्म लगा देते। मगर बाग पढ़े लिखे हजरात, क्वालिफाइड हजरात, जो कुरान को कोई बाग समझ कर चुगते हैं, जैसा कभी एक आयत उधर की पढ़ ली, कभी एक आयत उधर की पढ़ ली, कभी इधर की, कभी कुरान को एक सिलेबस की तरह सूरह फातिहा से सूरह नास तक कभी नहीं पढ़ते, पूरी लाइफ गुजर जाती है मगर नहीं पढ़ते। जब चुगने की जब आदत हो जाती है कुरान के ताल्लुक से, तो ऐसी ही एक आध आयत उठा लेते हैं, कुरान का तर्जुमा पढ़ लेते हैं, ऐसी कोई आयत उठा लेते हैं, तफसीर पढ़ लेते हैं, तो जो माना समझ रहे हैं वो नहीं समझते बल्कि दूसरा समझ लेते हैं, और वो जो खुद समझे हैं, खुद इंटरप्रिटेट किए हैं, वो दूसरों को भी समझाते रहते हैं, दूसरों को भी समझाते हैं, इस तरह खुद भी गुमराह होते हैं, दूसरों को भी गुमराह करते हैं। बहुत सारे तफसीरों में जबकि ऐसी रिवायतों का हुक्म लिखा हुआ होता है, उन हुक्म पर नजर नहीं जाती, क्योंकि जरा तो आलिम होते नहीं, अरबी से वाकिफ नहीं होते, उन हुक्म को जब देखते हैं जो इस्तिलाहें होती है, जो टर्मिनोलॉजी होती है, वो टर्मिनोलॉजी समझ में नहीं आती। ये हदीस, ये रिवायत मुनकता है, मुअव्वल है, मुरसल है, मरफू है, तो कहते ये कौन सी टर्मिनोलॉजी है, जान दो इसको छोड़ दो, तफसीर में तो मुफस्सिर ने ये बड़ी रिवायत बना दी है, इस रिवायत के मुताबिक तो दो फरिश्ते आए और ज़ोहरा नामी औरत के पीछे पड़ गए, उसे क्या जिना की ख्वाहिश भी की और यहाँ तक के वो आजाद मुब्तला हो गए, अल्लाह ने उन दोनों को एक कुएं में टांग दिया। ये ऐसी इस किस्म की बहुत सारी रिवायतें अपने को मिलती है। एक औरत आई के कहा कि मैं जो है जादू सीखना चाहती हूँ, आयशा के पास आई, उसने सारा वाक्य सुना। ऐसी बहुत सारी रिवायतें तफसीरों मिलती हैं जिनके पढ़ने के बाद सिवाय कंफ्यूजन के और कोई नतीजा हासिल नहीं होता। इसके ताल्लुक से अगर तफसीरों में 10 हदीसें आई हैं तो 950 से ज्यादा हदीसें मौजू मनगढ़ंत और इसराइली रिवायतें, एक आज शायद कोई सही रिवायत हो। इसलिए लिहाजा बिलखसूस इस आयत के तालुक से मेरी राय यह है कि कोई तफसीर में जाकर न पढ़े, अगर पढ़ना ही चाहते हैं तो उस लेवल का इल्म हासिल कीजिए, अरबी जानिए, अरबी ग्रामर को जानिए, हदीस की इस्तेलाहों को समझिए कि कौन सी हदीस क्या होती है, कब किस किस्म का हुक्म निकलता है। इसके बाद अगर ऐसी आयतों की तफसीर पढ़ते हैं तो उम्मीद अल्लाह की जात से कि सही नतीजे में पहुंचेगा, वरना खुद भी गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। और बिलखसूस कुरान के तालुक से तो यही रवैया अख्तियार करना चाहिए कि इसको अपना सिलेबस, अपना नसबुल ऐन, अपना दस्तुर अमल समझकर शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ने की आदत डालें, शुरू से शुरू करें आखिर तक, अपनी जिंदगी में कम से कम एक मरतबा कुरान को सूरह फातिहा से सूरह नास तक एक सीक्वेंस के साथ पढ़कर उसका हक अदा करें। ऐसा नहीं कभी इधर का पढ़ लिया, कभी उधर का पढ़ लिया, 6,667 कुरान मजीद में आयतें हैं, अगर चुगने की आदत रही, कभी इधर का खा लिया, कभी उधर का खा लिया, तो यकीन पूरी 6,667 आयतें कभी जिंदगी में नहीं होने वाली, एक आध आयत जरूर ऐसी रह जाएगी जिसको आपने कभी नहीं पढ़ा होगा जिंदगी में, हो सकता है। बेहतर कोशिश ये करें तो शुरू से लेकर आखिर तक कुरान का अदा करने की कोशिश करें, इस तरह इंशाल्लाह इंशाल्लाह हिदायत भी ज्यादा उम्मीद रहेगी गुमराही से। ये बहुत सारे लोग कुरान मजीद तो तब मुझे पढ़ने के बावजूद भी गुमराही में मुब्तला है, कहीं की आयत कहीं से पेश करते हैं, बाज औकात तो अरबी हदीस पढ़कर सुनाते हैं और कहते हैं अल्लाह ने कुरान में इस तरह कहा, मतलब मैं कहता हूँ कि भाई ऐसी तो कोई कुरान की आयत नहीं है, कहते नहीं मेरे को ऐसा जहन में आ रहा है, नहीं आप ऐसा नहीं कर सकते, जो हदीस है वो हदीस रहेगी, जो कुरान है वो कुरान रहेगा, दोनों गलत मलत नहीं किया जा सकता। आप अपने जहन से न हदीस को कुरान कर सकते न कुरान को हदीस कर सकते, कुरान कहा कुरान है और हदीस कहा हदीस है, दोनों गलत मलत नहीं किया जा सकता। ये तभी होगा जब कुरान को अपना नसबुल ऐन, अपना दस्तुर अमल, अपनी जिंदगी का पैमाना समझ कर इसको शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ेंगे, कम से कम जिंदगी में एक मरतबा इसको जब खत्म करेंगे तो इसका वही माना मफहूम इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें समझाएगा जो अल्लाह ताला चाहता है। अगर चुगने की आदत रखेंगे तो हो सकता है पूरी कुरान हमसे पूरी जिंदगी में कभी ना हो।
तो बाज अच्छा वैसे जो क्वालिफाइड है पढ़े लिखे हैं, मगर इस तरह चुगली की आदत की वजह से इस आयत को तफसीर में पढ़ लेते हैं, तो यहाँ तक कि मुफस्सिरीन पर भी एतराज कर देते हैं कि फला मुफस्सिर ने तो ऐसी भी झूठी बातें ला ली है, उनको कुछ इल्मी नहीं, जबकि ये साहब पैदा होते हैं 5 साल 10 साल 50 साल पहले, और वो मुफस्सिर की कुरान होती है 1000 साल पुरानी, उनका उसके मुकाबले में इन साहब का इन कहियों गुना बढ़ जाता है, कहते उनका तो कोई इल्मी नहीं है, ऐसी झूठी रिवायतें ला ली है, जबकि हमारे समझ में गलती है कि मुफस्सिर ने नीचे उसका हवाला दे दिया, उसका हुक्म बतला दिया कि ये रिवायत सही नहीं है, उस बात को न समझने की वजह से हम उलमा पर भी एतराज कर जाते हैं। तो जिस तरह मैंने कहा कि हारून मारूफ के ताल्लुक से बहुत सारी इसराइली रिवायतें और बहुत सारी ज़ईफ और मौज़ू रिवायतें तफ़सीरों में मिलती हैं, तो उनको छोड़कर अगर देखा जाए तो हारून मारूफ दो फरिश्ते थे जो बाबिल शहर में सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में आए, अल्लाह की तरफ से वो जादू का इल्म लेकर आए थे, लोगों को जादू सिखाते थे। वजह क्या थी इसकी, क्या वजह थी, क्यों सिखाते थे? बहुत सारी तफसीरें पढ़ने के बाद जो निचोड़ निकलता है, उलमा के जो अकवाल मिलते हैं बेहतरीन अकवाल, वो ये है कि फरिश्ते ये बतलाना चाहते थे कि देखो तुम सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से जादू का इकरार करते हो, दूसरे अंबिया जब कोई मौजूदा पेश करते हैं तो तुम कहते हैं तो जादूगर भी करते हैं, हम तुम्हें बताते हैं कि जादू और मौजूदे में क्या फर्क है, ये देखो ये जादू है जो हम तुम्हें बता रहे हैं और वो जो अंबिया कर रहे हैं वो मौजूदा है, उनके पास इसका इल्म नहीं है, ये हमारे पास है, हम तुम्हें करके बतलाते हैं और देखो हमसे ये जादू की इल्म जानो कोई हक नहीं है, मगर कितने भी मुबतला मत होना, क्योंकि हम खुद आजमाइश के लिए आए हैं, हम खुद आजमाइश के लिए आए हैं, ये काम में कभी मुलविस न होना, ये कुफ्र है, ये कहकर उन्हें जादू बतलाते थे कि तुम सीखना मत, कि सिर्फ अच्छाई और बुराई में तमीज करने का एक पैमान है और इसी में हम आजमाइश के लिए आए हैं कि तुम इसको देखकर मौजूदे और जादू में फर्क करते हो या जादू के पीछे पड़ जाते हो, इस आजमाइश के लिए हम आए हैं। यही बात आगे की आयतों में भी कही गई है, وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ। जब वो दोनों फरिश्ते लोगों को जादू सिखाते थे, बतलाते थे, उसका तौर तरीका बतलाते थे, तो क्या कहते थे, وَمَا يُعَلِّمَانِ, वो किसी को नहीं सिखलाते थे, مِنْ أَحَدٍ यानी किसी को भी नहीं, हत्ता जब तक के यकूला, वो दोनों ये नहीं कह देते थे, إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ, के बेशक हम तो तुम्हारी आजमाइश के लिए है, फला तक्फुर, सभी कुफ्र न करना, यानी फरिश्ते जादू के ताल्लुक से पहले ही हुक्म लेकर आए थे कि इसका सीखना इसके पीछे पड़ना ये कुफ्र है, ये कुफ्र है। मालूम हुआ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के जमाने में फरिश्ते जादू लेकर आए, जादू सिखाते थे, एक आजमाइश के तौर पर था ताकि मौजूदे और जादू में फर्क मालूम हो। अब यहाँ पर पिछले हफ्ते हमने ये देखा था कि क्या वाकई जादू नाम की कोई चीज है, क्या उसकी कोई तासीर मौजूद है, क्या जिन नाम की कोई चीज मौजूद है जिनकी कोई तासीर मौजूद है। कुरान मजीद में बेशुमार आयतें कुरान मजीद में ऐसी मौजूद है जिसमें जादू का तस्किरा है, जिन का तस्किरा है, इन दोनों के होने और इन दोनों की तासीर के होने के दलाइल कुरान मजीद में मौजूद है, यहाँ तक अहादीस सहीहा में बिल्कुल वाज़ह अंदाज में हमको वाकयात असल में जमाने के असल में जिंदगी के वाकयात हमें मिलते हैं हमारे रक्त पा के लिए, हमारी हिदायत के लिए। अब आइए सबसे पहले ये देखते हैं कि ये जादू है क्या, इसका एक मुख्तसर सा एक खाका हम समझते हैं। जहां तक मेरा इल्म है, जादू और जिन ये दो ऐसी चीजें हैं जिनके ताल्लुक से इस उम्मत मोहम्मद के अफराद चाहे पढ़े लिखे हो चाहे जाहिल हो तीन तरीके से गुमराह हुए, हक राह से हिट गए और गुमराह हो गए। पहले ये कि जिन या जादू का पूरी तरह इनकार कर देने वाले गुमराह हो गए, दूसरे वो लोग हैं जिन्होंने जिन और जादू को तो माना मगर उसको वैसा नहीं माना जैसे कुरान और हदीस में मौजूद था, कुरान और अहदीस में जिस तरह मौजूद था उस तरह नहीं माना बल्कि जिस तरह खुद को समझ में आया, जिस तरह माहौल ने समझा उस तरह समझा और गुमराह हो गया। और तीसरे वो लोग हैं जिन्होंने जिन और जादू के ताल्लुक से हदें तजावुज इख्तियार कर लिया,
यानी हद से आगे बढ़ गए। माना तो ऐसे माना कि गैर मुस्लिम भी न मानते होंगे, उससे कहीं ज्यादा मान लिया और गुमराह हो गए। इस्लाम क्या है? इस्लाम ये उसूल देता है कि जिन और जादू ये दोनों गैबी चीजें, छुपी हुई चीज है, ये दिखने वाली नहीं है, इनके लिए वही चीजें इस्तेमाल की जाए अपने अकीदे, अपने ईमान और अपने अमल के लिए जिनका सबूत कुरान मजीद आयत मौजूद है और अहादीस सहीहा मौजूद है। जितना कुरान मजीद में बयान किया गया उतना ही माने, न उसे ज्यादा माने न उससे कम माने, उतना ही अकीदा रखे जितना कुरान ने कहा है, जितना अहादीस ने कहा है, न उससे ज्यादा न उससे कम। इससे जिन और जादू ये दोनों अनोखी चीजों पर वैसा ही अकीदा, वैसा ही ईमान होगा जैसा इस्लाम चाहता है, न गुमराह होंगे और न ही रास्ते भटकेंगे। अब जो लोग जिन और जादू को बिल्कुल ही नहीं मानते हैं उनके ताले से कुछ दलाइल आपके आगे कुछ रख दूं कि जादू के ताले से कुरान मजीद में कईयों जगह पर अल्लाह ने इस बात को बयान किया है कि जादू है, जादू हुआ करता है। जिस तरह अल्लाह तआला इसी आयत में कहता है कि फतयल फयतअल्लमून मिनहुमा मा युफरिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजिही। सबसे पहली दलील यही आयत है जिसकी तफसील चल रही है कि ये दोनों फरिश्ते फयतअल्लमून मिनहुमा मा युफरिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजिही, ये दोनों फरिश्तों से वो यहूदी वो ईसाई वो बनू इसराइल जादू सीखते थे, जिससे क्या करते थे, मा युफर्रिकून बिही बैनल मरई व ज़ौजिही, ऐसा जादू सीखते थे जिससे मियां और बीवी के दरमियान तफरका डाल सके, जुदाई डाल सके। मालूम हुआ कि जादू में, जादू एक ऐसी चीज है जिससे मियां और बीवी के दरमियान तफरका डाला जा सकता है, जुदाई डाली जा सकती है। ये एक गैर मरई जरिया और वसीला इस्तेमाल करके मियां और बीवी के दरमियान जुदाई डाली, क्या जुदाई डाली जा सकती है। ये खुद एक आयत इस बात की दलील है कि जादू के जादू है और जादू की तासीर भी मौजूद है। इसी तरह अगर आप सूरह यूनुस की आयत नंबर 81 और 82 उठाकर देखें तो उसमें लिखा हुआ है फलम्मा अल्को काल मूसा मा जितुम बिल सिहर इन्नल्लाह सईबतुन अस्सिहर इन्नल्लाह सईबतुन। मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि फलम्मा अल्को काल मूसा मा जितुम बिल सिहर, जब मूसा अलैहि सलाम के आगे उन जादूगरों ने अपनी लाठियां और रस्सियां डाल दी जिससे वो अंधे बन गए, तुम भी सिहर आए लोगों, जो तुम लेकर आए हो जादू, जो तुम लेकर आए हो ये तो सिर्फ एक जादू है। क्या कहा मूसा अलैहि सलाम ने, तो ये सिर्फ एक जादू है। फिर आगे मूसा अलैहि सलाम ने जो कहा वो काबिल इस्तेदाल है, कहते अब सिहर इन्नल्लाह सयुबतिलु, बेशक जादू वो है जिसको अल्लाह ताला बातिल कर देगा, अल्लाह बर्बाद कर देगा। इस आयत के टुकड़े से मैं इस्तेमाल करना चाहता हूँ कि अगर जादू वाकई कोई चीज नहीं होती और उसकी कोई तासीर नहीं होती तो अल्लाह ने कुरान में मूसा अलैहि सलाम के जरिए से ये क्यों कहलवाया और क्यों कयामत तक इस आयत के टुकड़े को अल्लाह ने महफूज कर दिया कि बेशक जादू इन्नल्लाह सयुबतिलु, बेशक अल्लाह अनकरीब इसको बातिल कर देगा। बातिल उसी चीज को किया जाता है, क्या कहते हैं, जाया और बर्बाद उसी चीज को किया जाता है जिसका वजूद हो, जो मौजूद हो उसी को बातिल, जो चीज हो ही नहीं अल्लाह उसके बारे में कैसे कहेगा कि मैं उसको बातिल कर दूंगा। अस्सिहरु इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ्सिदीन, आगे अल्लाह ये भी कह रहा है बेशक अल्लाह ताला मुफ्सिदों को कभी कामयाब नहीं करता, यानी जादूगर मुफ्सिद होते हैं, ये फसादी होते हैं, ये फितना और फसाद माशरे में बर्पा करते हैं, इसकी खबर उसको देते हैं, उसकी खबर इसको देते हैं, कोई आकर पूछता है कि देखिए हमारे घर में ऐसा ऐसा मामला होता है हो रहा है, हम परेशान है, तो फौरन कह देते हैं हाँ आपके करीबी रिश्तेदार ही ने कुछ क्या है कुछ किया है, फौरन रिश्तेदारी में दरार पड़ जाती है। ये फसादी होते हैं, इन्नल्लाह अला इस्लिहु अमले मुफ्सिदीन, अल्लाह तआला फासिदों के मुफ्सिदों के अमल को अल्लाह तआला कभी कामयाब नहीं करता। तो इस सूरह क्या से मालूम हुआ कि जादू भी है, उसकी हकीकत भी है, उसकी तासीर भी मौजूद है। इसी तरह सूरह तौहा की आयत नंबर 67 से लेकर 69 तक अगर हम देखें तो उसमें है वल्की माफी यमीनी का तलकफ मा सनउ इन्नमा सनउ कैल साहिर वला यफलहु साहिर हैथु अता। अल्लाह ने कहा मूसा अलैहि सलाम से वल्की माफी यमीनी का तलकफ मा सनउ, ऐ मूसा आपके हाथ में जो अता है ना
उसको आप फेंक डालिए नीचे, अल्लाह ने हुक्म दिया। वल्की माफी यमीन कर, जो आपके हाथ में ऐसा है उसको फेंक डालिए। तरकफ मा फअलो, ये फौरन निगल लेगा, खत्म कर देगा जो कुछ इन जादूगरों ने बनाया। इन जादूगरों के ढोंग को ये आपका ऐसा फौरन निगल लेगा, इसको क्या बर्बाद कर देगा। वल्की माफी यमीन के तरकफ मा फअलो इन्नमा सनऊ कैदु साहिर, अल्लाह ने कहा बेशक ये इनका ढोंग, इनका बनाया हुआ करतूत, ये जादूगरों की चाले हैं, जादूगरों के कमालात है, जो जिससे ये आंखों पर इस किस्म का शोबड़ाबाजी करते हैं। और बेशक जादूगर कभी कामयाब नहीं होता, चाहे वो कहीं से भी आए और कहीं से भी रहे। ये सूरह तहा की आयत नंबर 67-69 ये बतलाती है कि जादू है, जादू का वजूद है, तभी तो अल्लाह ने कहा कि आप फेंको, ये इन सबको ये जाया कर देगा, निगल लेगा, खत्म कर देगा। इसके अलावा बहुत सारी आयतें हैं जिसको जादू जादू पर दलाल करती हैं। अब जो लोग जादू का बिल्कुल ही इनकार कर देते हैं, जो लोग बिल्कुल ही इनकार कर देते हैं वो भी गुमराह हो जाते हैं। कुरान मजीद के दलाइल मौजूद है, और यहाँ तक कि अहादीस में भी बहुत सारे दलाइल मौजूद है। यहाँ तक सबसे बड़ी दलील आसम की पूरी सीरत पाक में हमें जो मिलती है कि पैर आसम पर खुद जादू हुआ था। जो लोग इनकार करने वाले सिर्फ एक शुबे की बुनियाद पर इन सारी आयतों से कुफ्र कर जाते हैं, और उस हदीस पाक से भी कुफ्र कर जाते हैं, वो कहते हैं नबी पर जादू कैसा, ये तो नबी के चाल में तोहीन है, गुस्ताखी है, ये तो नबी को अपनी नबूवत से उतारने का काम है। ये एक शुबे की वजह से बहुत सारी आयतों को और बहुत सारे अहादीस का इनकार कर देते हैं, जबकि आयतें भी मौजूद है, अहादीस भी मौजूद है। अहादीस नहीं, बहुत सारे अहादीस मौजूद है, उनका इनकार कर सिर्फ एक सुबह की बुनियाद पर, जबकि अल्लाह ताला कुरान मजीद से कईयों जगह पर इस सुबह का जवाब दिया है, काफिरों को दिया है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये इस सुबह का जवाब अल्लाह ने काफिरों को दिया है। काफिर भी यही कहते थे कि ये कैसा नबी है कि हमारी तरह खाता है पीता है और बाजारों में चलता है। तो अल्लाह कहता है कि नबी आप ऐलान कर दो, अना बस रूम मिस्र को भाई नबी आप कहो, आप ऐलान करो कि मैं भी तुम्हारी जैसा इंसान हूँ, मैं भी खाता हूँ पीता हूँ, मुझे भी बीवी बच्चों की जरूरत है, मैं भी बाजारों में चलता फिरता हूँ। जब मैं तुम्हारी तरह का हूँ तो तुम पर जादू हो सकता है, तो मुझ पर हो सकता है। तो तुमने और मुझ में फर्क ये है कि मुझ पर वही आती है, तुम पर नहीं आती। मेरा पोस्ट, मेरा डेजिग्नेशन नबी है। जिस तरह एक प्राइम मिनिस्टर इंसानी होता है मगर उसका पोस्ट और डेजिग्नेशन आम इंसान से अलग होता है, जिस तरह एक आम इंसान किसी बुखार में, सर्दी में, खांसी में उतरा हो सकता है, उस तरह एक प्राइम मिनिस्टर भी उतरा हो सकता है। क्योंकि दोनों इंसान है, वो पोस्ट और डेजिग्नेशन के हिसाब से वो प्राइम मिनिस्टर है, एक आम इंसान है। इस तरह नबी का भी दर्जा है, वो नबी होता है क्योंकि उस पर वही आती है, वरना इंसानी होता है। तो अल्लाह ने काफिरों के सुबह को रद्द करने का कुरान में बेशुमार जगह पर यही कहा कि वो मेरा नबी इंसान है, मगर मैंने सारे इंसानों में उसको सुना है। तो अंबिया पर जादू हो सकता है क्योंकि वो इंसान होते हैं। इस तरह जादू है, जादू हकीकत भी है, उसकी तासीर भी है। उसकी तासीर, सबसे बड़ी तासीर इसी आयत से मालूम हुई कि अगर कोई शख्स जादू का इस्तेमाल करे, क्योंकि बड़ा ही लतीफ और बारीक होता है, इससे मियां और बीवी के दरमियान एक गैर मरीज जरिए के जरिए से जुदाई डाली जा सकती है, एक दूसरे में मोहब्बत और एक दूसरे में दुश्मनी भी पैदा की जा सकती है। ये जादू की तासीर है। लोग आज इसको नहीं मानते, वो कहते हैं ऐसा कुछ नहीं होता, सब अल्लाह करने वाला है। अल्लाह ताला उसका भी आगे जवाब देता है, कहता है वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, लगता है ये कुछ भी नुकसान नहीं कर सकते किसी भी को भी, जब तक कि अल्लाह ने चाहे, अल्लाह इजाजत दे। अल्लाह ने जादू के ताल्लुक से ही सिर्फ एक आयत नहीं उतारी, ये आयत या ये हुक्म नहीं कहा कि ये जादू के जरिए किसी को नुकसान नहीं कर सकते, मगर अल्लाह जिसके लिए इजाजत चाहे, ये अल्लाह की इजाजत के बगैर किसी को नुकसान नहीं होता। तो आज लोग बिल्कुल जादू से इतने निडर हो जाते हैं कि कोई कुछ भी करे सब अल्लाह हिफाजत करने वाला है, ये कहकर उसका तदारुक नहीं करते, जबकि पहले आका सल्लम ने कईयों दुआएं सिखाई, कईयों अज़कार सिखाए। याद तक क्या एक हदीस आता थी आका सल्लम के ऊपर, जब फलक उसने नाश नाजिल किया, आका सल्लम कहते मैं बहुत सारी दुआएं पढ़ता था, मगर जब से दो सूरत नाजिल हुई सिर्फ इन्हीं को मैं दुआओं के तौर पर इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये तदारुक है, इनके बगैर इंसान को जादू से और इसके असरात से बचना महाल ही नहीं, नामुमकिन है। तो इससे निडर होकर जीना भी बेवकूफी है, क्योंकि वो एक जरिया है,
मिस्टर लोग कहते हैं कि जादू का कोई नुकसान नहीं होता जब तक अल्लाह ने चाहे। ये हुक्म हर चीज के ताल्लुक से, आपका दुश्मन भी आपको नुकसान नहीं कर सकता जब तक कि अल्लाह ने चाहे, फिर क्यों उससे आप ऐसा सदा भी इख्तियार कर रहे हैं, क्यों उससे बच रहे हैं। इसी तरह गोलियों का रिएक्शन होना नहीं होना ये अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं होता। तो आप जहां आपको कोई बीमारी हो, दो गोलियों का डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन दिया है, तो आप 10 गोलियां क्यों नहीं लेते, किस बात से आप डर रहे हैं। इसी वजह से ना कि कहीं उसका रिएक्शन हो जाए, जिस तरह वहां ऐसी तदाबीर इख्तियार की जा सकती है। हालांकि अल्लाह की मर्जी के बगैर, अल्लाह की मंजिला के बगैर वो गोलियां भी रिएक्शन नहीं कर सकती। जिस तरह ऐसा तदाबीर इख्तियार की जा रही है, क्योंकि वो बस अकल में बचती है, ये अकल में नहीं बचती कि जादू किस तरह असर अंदाज करेगा। इसके तालुक से मैंने एक आयत आपके आगे पिछले हफ्ते दिल्ली के दौर पर किया था कि सिर्फ जादू जिन का ही इनकार नहीं, बल्कि कुरान में अल्लाह ने काफिर की तरफ इशारा करते हुए एक बात कही, कहा कि बल कज़्ज़बू बिमा लम युहीतू मिन इल्मिही। काफिर की तरफ इशारा करते अल्लाह कहता है कि इन काफिरों ने हर उस चीज का इनकार कर दिया जो जिस पर इनका इल्म इहाता न कर सकता, यानी जो इनके इल्म में नहीं आया, जो इनको समझ में नहीं आया, जो इनके अकल में नहीं आया, हर उस चीज का इनकार कर दिया। अल्लाह ने काफिरों का ये मेयार, ये उसूल बताया कि जो उनको समझ में नहीं आता, जो उनकी अकल में नहीं आता, उसका इनकार कर देते। जबकि मोमिन बड़े शेर ये मेयार, ये शान है कि ये हर चीज का इनकार नहीं करते, चाहे अकल में आए न आए। अगर अल्लाह के रसूल की बात है तो सर आंखों पर आमन्ना व सद्दक, हम ईमान ले आए और हमने इसको सच्चा कहा कहकर मान लेते, चाहे समझ में आए न आए। मगर बाद मुसलमान आपको सदस्य होगा, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत से नवा दे। ये कुरान में क्या आयतों और अहदीसों पढ़ने के बाद भी कहते हैं कि हमारी समझ में नहीं आता, इसलिए हम इस आयत की सहज मफहूम को नहीं मानते, या फला हदीस को हम नहीं मानते क्योंकि ये हमारी अकल में नहीं आती, अकल में नहीं आती करके सही क्या कहते हैं अहदीस को और कुरान की आयतों का इनकार कर देते, जबकि इसका वजूद मौजूद है, इसकी तासीर भी मौजूद है। इसलिए अल्लाह ताला ने इसे यहाँ पे कहा। और इसी तरह जिस तरह जादू है और जादू की तासीर भी मौजूद है, उस तरह जिन भी है जिनकी तासीर भी मौजूद है, इसमें भी लोगों का बड़ा ही ऐतदाल, कोई क्या कहते हैं ऐतदाल का मामला नहीं है। या तो पूरी तरह इनकार कर देते हैं, या मानते हैं तो उस तरह नहीं मानते जिस तरह कुरान और हदीस में क्या है जिन के बारे में बतला गया है। और अगर कुछ लोग मानते हैं तो हद से तजावुज कर जाते हैं। जो लोग जिन को बिल्कुल नहीं मानते हैं वो तो सरासर गुमराही में, जो कुरान में जिनमें एक नहीं दो नहीं कई जगह पर अल्लाह ने आयतें नाज़िल की, यहाँ के पूरा एक मुकम्मल सूरा अल्लाह ने सूरे जिन गालिबन 72 के अल्लाह ने नाजिल किया, जिसमें पूरा जिन्नों का तस्करा, जिन्नों की बातचीत का तस्करा और जो कुरान में और दूसरे मुकाम पर भी अल्लाह ने जिन का तस्करा किया, जिन वजूद है। हाँ, अब जो लोग जिन को मानते हैं मगर उस तरह नहीं मानते जिस तरह कुरान मजीद और अहदीस में मौजूद है, वो भी गुमराह है। बाद लोग कहते हैं हाँ जिन तो है, कुरान में अल्लाह ने कहा है, अहादीस में भी इसका तज़किरा है, मगर ये जिन जिन है साहब, वो आपको कुछ नहीं करेगा, आपको डरने की जरूरत नहीं है, उसकी कोई हैसियत नहीं है, उसका कुछ भी बस नहीं चलता। जबकि कुरान मजीद में और अहादीस में इस बात का भी वजूद, इस बात का भी शुहूद और इस बात की भी गवाही मौजूद है कि ये सिर्फ न सिर्फ मौजूद है बल्कि ये तासीर भी रखते हैं। यहाँ तक के सबसे पहले कुरान की एक आयत बतला, अल्लाह कहता है कि जो लोग सूद खोर हैं, जो लोग सूद खाते हैं, इंटरेस्ट का पैसा लेते देते और उसका इस्तेमाल करते हैं, वो कल कयामत में हशर के मैदान में जब उठेंगे, इस तरह पागलपने से उठेंगे जैसे किसी शैतान ने जिन ने छू कर उन्हें खपती और पागल कर दिया। कुरान की आयत से मालूम हुआ कि जिन के छूने से इंसान पागल और खपती हो जाता है। अरे जिन तो है मगर उसकी तासीर यह है कि अगर किसी इंसान को छुए या कोई अमल करे वो किसी इंसान के साथ, तो इंसान मेंटली फिजिकली सरक सकता है, उसकी एक चवनी गिर सकती है, उसके अंदर पागलपन आ सकता है। ये कुरान में क्या आयत है, इतना ही नहीं अहदीस में बेशुमार हदीस है। जैसा कि एक हदीस है सही बुखारी का, आप कहते हैं कि बेशक जिन यानी शैतान इंसान के जिस्म में खून के मानी गर्दिश करता है, इंसान के जिस्म में खून के मानी गर्दिश कर रहा है, करता है, मतलब इतना उसका तसल्लुत है, इतनी उसकी पकड़ है कि इंसान उनके जिस्म नहीं है। अब इसमें कोई अच्छा कोई बुरे की कोई तमीज नहीं है। आप समझ आम तौर पर यह हुक्म फरमाया कि इंसान के जिस्म में ये
खून की तरह जिन या शैतान दौड़ता है, यानी ये जब दौड़ता है तो ये हर चीज की सलाहियत भी रखता है, सुनने की सलाहियत रखता है, बातचीत करने की सलाहियत रखता है, गुमराह करने की सलाहियत रखता है। जैसा कि एक और हदीस में, ये भी सही बुखारी की और सही मुस्लिम हदीस से आप वर्णन कहते हैं कि जब भी कोई इंसान का बच्चा पैदा होता है, एक शैतान, एक जिन, एक नोकदार चीज से बच्चे को चुभोता है, जिसकी वजह से बच्चा रोता है। जब भी बच्चा पैदा होते ही होता है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तस्वीर इस तरह करते हैं कि बच्चा शैतान के चुभोने की वजह से रोता है। साइंटिफिकली तो कोई वजह नहीं है, साइंसदानों ने इस पर कोई तहकीक की है कि बच्चा हर बार क्यों रोता है, साइंसदानों का तो कोई तस्वीर को डिस्क्रिप्शन नहीं है, मगर हदीस में इसकी ये डिस्क्रिप्शन आई है कि जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो शैतान उसको एक गचोका लेता है, एक नोकदार चीज से चुबाता है, जिसकी वजह से वो बच्चा रोता है। मालूम हुआ कि शैतान इंसान को छू सकता है, चुबो सकता है, उसको तकलीफ भी दे सकता है। ये अहदीस है जिससे ये मालूम होता है। यहाँ तक कुरान मजीद में बहुत सारे आयतें जिसमें शैतान के छूने, मस करने और तकलीफ देने की आयतें मौजूद है, बेशुमार आयतें। सिर्फ इशारा उसकी तरफ कर रहा हूँ, वरना जो है उद्वान जो है काफी लंबा हो जाएगा। तो मालूम हुआ कि जिन और जादू दोनों का वजूद है, दोनों की तासीर ही मौजूद। अब भाग लो जो तीसरे किस्म के लोग हैं, जो जिन और जादू को मानकर हद से तजावुज कर गए हैं, वो तो गैर मुस्लिमों को भी पीछे छोड़ गए। जिन्हों के ताल्लुक से उनका ये अकीदा है कि जिन इनमें गैब रखते हैं, यानी गैब जानने वाले हैं। इसीलिए बाद मुसलमान जो बज़ाहिर मुसलमान है, हकीकत में जादूगर है, कि ये दावा करते हैं कि हमारे कब्जे में जिन है, हमारे कब्जे में मौकिल है, वो हमें सारी खबरें देता है, आसमान और जमीन की, दुनिया के बाहर की, एलियन की, सबकी खबरें। ये इस किस्म का दावा करने वाला एक नंबर का जादूगर होता है और वो काफिर होता है। इस्लाम में उसका कोई ठिकाना, कोई वजूद नहीं। ये जिन को गायबदार समझते हैं, ये हद से निकल गए, हद से आगे निकल गए। और जो लोग जादू के अंदर हद से निकले हुए हैं, वो तो जब मुसलमानों की बात बता रहा हूँ, गैरों के लिए, अपनों की बात बता रहा हूँ कि जब इनके घरों में ऐसा कोई मामला होता है तो मुसलमानों से तो छोड़ो, गैर मुस्लिमों तक जाते हैं, उनकी मंदिरों तक जाते हैं, साधु संतों के पास जाकर किसी एक भगवान की पूजा भी करके आते हैं और कहते हैं कि काले जादू को काले जादू से निकालना पड़ेगा। ये हद से निकले हुए लोग हैं, जादू की इतना मानते हैं जादू और जिन को, गैर मुस्लिमों को पीछे छोड़ जाते हैं। यहाँ तक के मुसलमानों में भी ऐसे लोग हैं, अल्लाह माफ करे, हमने ऐसे देखे तो किसी मदरसे से पानी छोड़ा आलिम भी होगा, मगर कब्रस्तान में 40 दिन तक फिर मुजम्मिल पड़ेगा, फिर जिन पड़ेगा, और जिन को अपने कब्जे में लेने कोई करेगा। अल्लाह अकबर, ये बड़ा ही घिनौना, बड़ा ही खिड़किया अमल है जिससे इंसान पर यह हुक्म लागू हो जाता है कि वो काफिर है, भले उसके जरिए से कोई नेक दिन उसके कब्जे में आए, मगर जिसने भी ये दावा किया कि मेरे कब्जे में जिन है, यकीनन वो जादूगर ही है। अंबिया जादूगरी नहीं कर सकते, इसलिए उनके कब्जे में कोई जिन नहीं था। हर नबी के कब्जे में कोई जिन नहीं था। सुलेमान अलैहि सलाम की तो हुकूमत थी, उनके कब्जे में नहीं थे कोई, उनके गुलाम नहीं थे, उनकी तो हुकूमत ही थी। वो तो बादशाह थे ही ऐसे, हुक्मरान थे ही ऐसे कि हवा पर उनकी हुकूमत थी, और दूसरे अंबिया तो मौजूद ऐसे ऐसे बतलाते थे, उनके कब्जे में कोई जिन नहीं था, मगर मौजूदा बतला देते। तो जिन का कब्जे में होना इस बात को साबित करता है कि वो शख्स जादूगर है, चाहे वो कुरान अहादीस का जानने वाला हो, इस्लाम का, इस्लामी तारीख का जानने वाला हो, चाहे वो अरबी जानने वाला हो, चाहे वो दूसरी जुबानें जानने वाला हो, चाहे किसी मदरसे का बहुत बड़ा मुफ्ती आलिम या सरपरस्त क्यों ना हो, जिसने ये दावा किया कि मेरे कब्जे में जिन है, वो जादूगर है। ये हद से निकलने वाले लोग, तीनों किस्म के लोग गुमराह है, जो बिल्कुल जादू जिनका इनकार करते वो भी गुमराह है, जो मानते हैं मगर ऐसा नहीं मानते जिस तरह कुरान हदीस में जिक्र किया गया है वो भी गुमराह है, जो मानते हैं मगर गैर मुस्लिमों को पीछे छोड़ जाते हैं ये भी गुमराह है। जिन और जादू के तालुक से वही अकीदा रखा जाए, वही ईमान रखा जाए, वही अमल में इख्तियार किया जाए जिसका तस्कीरा कुरान मजीद मौजूद है और अहादीस सही है, जिसका तस्कीरा मौजूद है उतना ही मानना चाहिए। इस तरह इंसान गुमराही से निकल कर हिदायत की तरफ आता है। आगे आइए, आगे आयतों को हम देखें। अल्लाह कहता है,
ये लोग ऐसी चीज सीखते हैं जो नहीं नुकसान पहुंचा सकती है और नहीं फायदा। अल्लाह ने जादू के ताल्लुक से यहाँ पर कहा कि ऐसी चीज सीखते हैं जो नहीं नुकसान पहुंचा सकती है और नहीं फायदा। ये अल्लाह का आम हुक्म है। दुनिया की कोई भी चीज न फायदा पहुंचा सकती है न नुकसान, अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं होती। मगर ये जाहिरी जरिया है तो जादू के होने से इंसान मुतासर हो जाता है। यहाँ तक के पहले आका सलम की जिंदगी का ये गोचा हमें ये बता गया सलम पर जब जादू का असर था तो 40 दिन या 40 कुछ एक तैदार सलम को ऐसा लगता था कि आका सलम ने कोई काम किया मगर आका सलम किए नहीं होते थे। फिर नबी के साथ ऐसा होता यहाँ तक आप सलम कहते हैं कि मुझे ऐसा लगता था मैंने किए उसे मुबाशरत की मगर मैं किया हुआ नहीं होता। खुद अपनी जुबान ये सारी चीजें बयान करते हैं। ये तासीर मौजूद है, ये जाहिरी तासीर है, इसका इंकार नहीं किया जा सकता। मगर अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई काम नहीं होता। तो अल्लाह की तरफ से आजमाई या कोई अल्लाह की तरफ अदा और पकड़ होती है, ये अल्लाह की तरफ से होती है। अल्लाह जिससे चाहे इंसान को तकलीफ पहुंचाए, जिससे चाहे अल्लाह तआला इंसान को आजमाए, अल्लाह को कोई रोक नहीं सकता। ये सारी दुनिया असबाब वाली है, सबब वाली है। अगर अल्लाह कहता है देखिए अल्लाह ताला जादू के तालुक से क्या सारा हुक्म देता है, कहता है वलकद अलिमु काश ये लोग जान लेते लमन जो कुछ ये खरीद रहे हैं यानी अपना ईमान बेच रहे हैं और जादू सीख रहे हैं। ठीक है, जादू सीखना क्या है? कुफ्र है। इसके लिए ईमान ही बेचना पड़ता है। जो लोग अपना ईमान बेचकर जादू खरीद रहे हैं, जादू सीख रहे हैं, माल हूँ फिर आखिर मेरे खिलाफ आखिरत में ऐसे लोगों का कोई हिस्सा नहीं। यानी जो जादू सीखे, जादू के पीछे पड़े, जादू के अंदर मुलविस रहे, यकीनन कसम खुदा की आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं, जहन्नम लाजमी है। क्योंकि जादू के पीछे वही शख्स पड़ता है जो पूरी तरह गुमराह होता है। जादू थोड़ा हो या ज्यादा, जो इसमें गया उसके हाथ से जन्नत गई। हाँ, किसी की ये हरकत हो गई, एहसास होने उसने तोबा कर लिया, बेशक अल्लाह ताला माफ कर दिया। तो आगे अल्लाह कहता है वलभी समाचरो भी अनफुसहुम, बड़ी बुरी चीज है जो इन्होंने अपने नफ्स के बदले, अपनी जान के बदले, अपने ईमान के बदले इन्होंने खरीदी, बड़ी बुरी चीज है। लव कान यअलम, काश इन्हें मालूम होता कि ये बहुत ही बुरी चीज है। वलव अन्नहुम, अब अल्लाह कहता है काश वलव अन्नहुम, बेशक इन लोगों के लिए आमनु, अगर ईमान ले आते, वत्तकू और तकवा परहेजगारी इख्तियार करते, यानी तकवा परहेजगारी इख्तियार करके नबी के तालुक से अच्छा गुमान रखते, नबी के तालुक से बदगुमानी इख्तियार की, तो जादू के पीछे पड़ गए और एक औरत के जरिए से आपस के ऊपर जादू करवाया। अगर तकवा परहेजगारी इख्तियार करते, सही ईमान ले आते, तो जादू के पीछे पड़ने की जरूरत ही नहीं। तो सही ईमान लाना, तकवा परहेजगारी इख्तियार करने से इंसान जादू से, जादू के अंदर मुलविस होने से बच जाएगा। वलो अन्नहुम आमनु वत्तकू, और कहा के लोग ईमान ले आते, तकवा पहनकर इख्तियार करते, मसूबतुम मिन इंदिल्लाह खैर, तो अल्लाह के पास पाते बहुत ही बेहतरीन चीज, वो क्या है? जन्नत। मसूबतन लफ्ज बना हुआ है सौ गुण से, सवाब जिसको हम कहते हैं, यानी बदला। तो बेशक अल्लाह के पास बहुत ही बेहतरीन बदला पाते, लौकानी आलमून साथ से जानते। इन आयतों से सबसे बड़ी नसीहत यही मिली कि जादू जहां कहीं भी जरा भी नजर आए, जादू और जिन के ताबीर जहां कहीं भी कोई मामला नजर आए, जहां खटके उससे दूर रहे, इस तरह इंसान गुमराही से बचेगा। अगर उसमें मुलविस होता है तो यकीनन उससे आखिरत गई, दुनिया तो बर्बाद होगी होगी आहिस्ता आहिस्ता, बहुत ही स्लो पॉइजन है, दुनिया तो बर्बाद होगी होगी, आखिरत से भी हाथ धो बैठेगा, जन्नत इसके हाथ से निकल जाएगी। हाँ, जिन और जादू के तालुक से उतना अकीदा रखे, उतना माने, उतना ही अमल करे जितना कुरान मजीद में अहादीस में बयान किया गया है, और जिन और जादू के असरात से और उसकी तासीर से बचने के लिए जो तदारुक, जो प्लानिंग, जो तदाबीर असर में दिए, उन्हें भी इख्तियार करना चाहिए। बिल्कुल निडर बनकर बेवकूफ न बने, बल्कि जो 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 तदाबीर, जो तदारुक असर में दिए हैं उनका भी इस्तेमाल करें। इस तरह वसलम कहते हैं, तो मुझे एक हदीस याद आती है, सही बुखारी से मुस्लिम हदीस, आप कहते हैं जो शख्स रात में आयतुल कुर्सी पढ़कर सोए, आयतुल कुर्सी पढ़कर सोए, तो अल्लाह ताला उस बंदे के पास एक फरिश्ते को मुकर्रर करते हैं जो रात भर उस
बंदे की हिफाजत कर, बताइए जब ये काम हो सकता है तो दूसरा काम क्यों नहीं होगा? क्या दूसरा काम? हम तो कहते रात भर अल्लाह तआला शयातीन से उस बंदे की हिफाजत करता है, एक भी शैतान उसके नजदीक नहीं आ सकता। ये जब दो फायदे हैं, दोनों से दोनों गायब है, दोनों दोनों गायबी है, एक पर ईमान और एक पर नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? जो फरिश्ता हिफाजत कर सकता है तो शयातीन में नजदीक नहीं आ सकते। गोया कि शयातीन है, आते हैं, छूते हैं, जिस्मों में दाखिल होते हैं, यहाँ तक कि दूसरी हदीस में आपने कहा कि शैतान है जिन तुमको ख्वाबों में खेलता है, यानी बुरे ख्वाब दिखलाता है, शैतान बुरे ख्वाब दिखलाता है। ये हदीस में आया था, हदीस इनसे बचने का क्या तरीका है? जो आप ने जो बताया, जो सुन्नत तरीके बताए, वजू बनाकर सोए, ऐसे गुस्सी पढ़कर सोए तो बुरे ख्वाब भी नहीं दिखेंगे। यहाँ तक कि एक और हदीस मुझे याद है, एक साहबी कहते हैं कि मैं जमाने जाहिलियत में ऐसे ख्वाब देखता था, देखा करता था अंतम रिजुनी, कि वो ख्वाब मुझे बीमार कर देता, कि मैं बीमार हो जाता था, मुझे बुखार आ जाती थी। फिर आसमान से मैं तस्करा किया था, आपने कहा कि देखो इस तरह इस तरह इस तरह करो, आपको सोने से पहले जिस आसमान जिस तरह तरीका बताया उस तरह जब मैंने तरीका इस्तेमाल किया तो कभी उसके बाद मुझे बुरा ख्वाब नहीं दिखाई दिया और कभी मैं बीमार नहीं हुआ। इस हदीस से मालूम हुआ कि बाद वक्त ऐसा होता है कि बुरे ख्वाब देखने से इंसान बीमार हो जाता है, उसको लाख मेडिकली गोलियां देने के बाद भी उसकी सेहत उसको नहीं मिलती, क्योंकि ये एक अलग चीज थी। तो अल्लाह ताला दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान से हमारी सही रहनुमाई करे, अहादीस अल्लाह ताला हमारी सही रहनुमाई करे, अल्लाह ताला हमें गुमराही से बचाए, अल्लाह ताला हमारी नफ्सानी ख्वाहिशात की चीजें हमें पढ़ने से अल्लाह ताला हमें बचाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।